तो माशाल्लाह जो कि अभी पैरट हैं उन्हें को मैंने अभी इधर ही रखा हुआ है, साया है, इधर आराम से पड़े हैं। तो सबसे पहला जो काम है वो हम अपने गोट का दूध निकालते हैं। काफ का दूध जमा हुआ खड़ा है, भाई उधर रुक जाओ। तो इसको जो और मुश्किल काफ़ी हो रही है, इसका दूध निकालते हैं। और फिर मैं आपको एक अहम बात बताता हूँ। ओ ये देख लो माशाल्लाह, इसका दूध ना बहुत ज़्यादा होता है माशाल्लाह। ये देखें, बिस्मिल्लाह बोला वो छोटा, बिस्मिल्लाह। चलें, ऐसे मुश्किल हो रहा, मैं निकाल लें दूध तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो माशाल्लाह देखें दूध हो के इसका मैंने निकाल दिया, बिल्कुल बिल्कुल इसके ऊपर दूध खाली हो गए हैं। तो हाँ, आपको मैंने ये वाली चीज़ दिखाई है कि नहीं। ये देखें प्यार दोस्तों, इधर शहद लगा हुआ है माखी, और बहुत ही ना छोटा है, मतलब कि बड़ा नहीं है, ये छोटा माखी है। और देखें प्यारे दोस्तों, सारी मैंने सफाई कर दी है अपने ज़ू की, बिल्कुल क्लीन हो गया है, नीट हो गया है। ये वाला सामान जिन प्यारे दोस्तों को नहीं पता, हमने जिस छत के लिए मंगवाया है, मट्टी आई पड़ी है और चिकाने, इसकी हाफ छत मुकम्मल हुई है और दूसरी हाफ रहती है। और काने हाफ ऐसे रखे हैं, लिपाई नहीं हुई, बिल्कुल सारी की नहीं हुई। प्यारे दोस्तों, आज आपके साथ मैंने एक बात शेयर करनी है। वो कौन सी है कि इंशाल्लाह मैं जो कि भाई है ना, वो अभी लाहौर ही हैं, तो वो नहीं आ रहे, 3 से 4 दिन हो गए। भाई कह रहे थे कि ना मैं एक दिन के लिए जा रहा हूँ, तो इंशाल्लाह मैं बहुत जल्द आ जाऊँगा। लेकिन मुझे लगता है एक के साथ ना अब सिफर ना लग जाए। अजीब बात है यार, पता नहीं भाई कौन सी मसरूफियत हो गया। तो चले खैर। तो उसके अलावा प्यार ये चेक करें जी यार, जो न्यू वाली डक्स जो है ना, वो उनको आगे लगा लगा के रखती हैं। ओहो ये देखें अब कितनी बेचारी मुश्किल होती हैं। तो खैर प्यारे दोस्तों, आज 1-2 दिन के अंदर प्यारे दोस्तों ना हमारे पास एक बहुत ही अच्छी चीज़ आ रही हैं। तो वो क्या होगा, वो इंशाल्लाह आपके लिए शायद वो आम हो, लेकिन मेरे लिए हर छोटी बड़ी चीज़ है कि ख़ास ही होती है। तो इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। हाँ, जिन प्यारे दोस्तों ने पिछले व्लॉग देखा, ये वाला हमने बताया था ना एक बहुत ही ख़ास चीज़, उसके लिए जो बन रहा है, मैंने व्लॉग बनाया था, वो चीज़ एक अलग होगी इंशाल्लाह। और ये वाली चीज़ किसी को भी नहीं पता सिवाय मेरे और अल्लाह के। तो अल्लाह खैर रखे कि वो बहुत ही जल्द आ जाएंगे, आपने जो कि नेक्स्ट व्लॉग मिस नहीं करना है। तो आज का छोटा सा पैगाम आपके साथ यही शेयर करना था कि इंशाल्लाह वो हमारे ज़ू में 1-2 दिन के अंदर आ जाएंगी। शायद वो आदमी खुद हमको दे जाए, तो इंशाल्लाह जो कि बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। तो उसके अलावा मैंने पहले दोस्तों सफाई वगैरह कर दी थी, और वो वाला फिर जो चारा इनको डाला जाता है ना, बाकी बच जाता है, आपको पता ही है। तो वो उधर सांस लगा कर रखा हुआ है, वो ऐसा था देखें, खाती रहती हैं, बाकी ये तो खा मुझ जाएगा। तो माशाल्लाह पैरेट भी जो कि है ना इधर अपनी मौज मस्तियों में है माशाल्लाह। देखें ना कितने क्यूटी हैं, छोटे छोटे हैं ना। वो देखें रैबिट भी बाहर निकले हुए हैं। तो खैर प्यारे दोस्तों, आज का तो यही था आपके साथ छोटा सा पैगाम शेयर करना। तो इंशाल्लाह मिलते हैं कल एक न्यू सरप्राइज के साथ। तो इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। अल्लाह हाफिज़। कल का व्लॉग आपने लाजमी देखना है।